दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टेक्निकल सवाजित यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज एक बार फिर से हम सभी एक पंखे की नई प्रॉब्लम को देखेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले पंखे को हमने एक वायर को कनेक्ट कर दिया है और इसके बॉडी में देखिए कोई भी अर्थ नहीं है, और इसको सीरीज में लगाने पर इसके वायर से भी बता रहे हैं कोई भी कॉइल शॉर्ट या जली नहीं है। तो अब आइए हम इसको एक बार चला करके देखते हैं पावर देने के बाद में फैन में क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हमें इसे सीरीज में ही लगा करके चालू करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये पंखा चल तो रहा है लेकिन इसमें वाइब्रेशन है और हल्की सी आवाज़ भी है, और इसकी स्पीड भी पहले नॉर्मल से कम है। जितनी की स्पीड होनी चाहिए उतनी स्पीड नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग पंखे को ओपन करते हैं, इसके सारे कवर को हटाते हैं। तो उसके लिए सारे इसके जो वायर हैं उसको डिस्कनेक्ट करना है। हम इसे स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से खोल करके डिस्कनेक्ट कर लेते हैं और इसके सभी स्क्रू को खोल करके बाहर निकालते हैं। फिर देखते हैं कि अंदर क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए, इसके सभी स्क्रू खुल गए हैं और हम एक मार्क लगा लेंगे। मार्क लगाने के बाद अब हम इसे कवर को खोलते हैं। इसे स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से सामने से लगा करके धीरे से उठाने पर देखिए ये कवर निकल रहा है। तो सबसे पहले इसके वायर को सभी राड के बीच में कर देना है, जिससे कवर आसानी से निकल जाए, कोई भी वायर कटे नहीं। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार ये कवर निकल गया और इसका स्टेटर के सभी कॉइल बिल्कुल सही हैं, कोई भी जला हुआ नहीं दिख रहा है, और जला होता तो फैन हमारा चलता नहीं। तो उसके लिए अब हमें इस स्टेटर को दूसरे कवर से भी बाहर निकालना है। इसके लिए बीच में स्टेटर को पकड़ करके और कवर पर हल्का हल्का चोट देंगे तो हमारा कवर बाहर निकल आएगा। देखिए दोस्तों, ये कवर बाहर निकल आया है और इसमें ये बेरिंग है, ये बेरिंग जाम है, और इसमें कुछ दूसरे ही मॉडल का ये फ़ैन है जिसमें कि इसके बेरिंग जो है बाहर साइड से लगी हुई है और बाहर एक कवर लगा हुआ है। कवर को रिपीट के माध्यम से फिट किया गया है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले रिपीट को निकालना होगा, फिर कवर बाहर निकलेगी, उसके बाद ही बेरिंग बाहर निकल पाएगी, क्योंकि बेरिंग इसमें अंदर नहीं निकलेगी। तो सबसे पहले हम लोग रिपीट को बाहर निकालते हैं। देखिए, इस प्रकार से करके हमें इस रिपीट को बाहर निकाल लेना है। इसके सभी रिपीट बाहर निकलने के बाद में देखिए ये कवर बाहर निकल आया है। क्योंकि दोस्तों एक एक स्टेप बताने के बाद में वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा फॉरवर्ड कर दे रहे हैं। और अब हमें इस बेरिंग को बाहर निकालना है, तो उसके लिए हमें नीचे कुछ स्पेस चाहिए। तो हम नीचे इसके ऊपर के कवर को ही रख दे रहे हैं और बेरिंग को यहाँ से अंदर से बाहर की ओर छोड़ देंगे तो बेरिंग बाहर निकल आई। और इसमें हमने SCH कंपनी की बेरिंग लगाते हैं, 6201 नंबर की बेरिंग लगेगी।
और इसको लगाने के लिए बाहर साइड से ही बेरिंग अंदर बैठेगी। बेरिंग को लगा करके अच्छे से उसको बैठा लेना है। अच्छे से फिक्स होने के बाद में फिर हमें कवर को फिक्स करना है। और बेरिंग को चोट देते समय ध्यान रहे कि इसके साइड के जो कॉलर हैं उसी पर चोट देना है। देखिए दोस्तों, बेरिंग बैठ गई है। अब हमें इस कवर को लगाना है। इस कवर को उसी प्रकार से फिर रिपीट के माध्यम से फिट करना है। ये देखिए दोस्तों, रिपीट लगा करके हमने फिट कर दिया है। अब हम इसको फिर से वापस स्टेटर को इसमें बैठाते हैं। पहले रिंग को लगा ले रहे हैं, उसके बाद में फिर हम स्टेटर को बैठाते हैं। देखिए दोस्तों, अक्सर सभी फैन में स्टेटर के नीचे लास्ट में जहाँ पर बेरिंग बैठती है उसके ऊपर एक स्प्रिंग होती है। वो इसलिए होता है क्योंकि कभी कभी जो हमारा स्टेटर है वो काफ़ी अंदर बैठ जाता है। जैसा कि इसमें देख रहे हैं काफ़ी अंदर बैठ गया था। तो अब इसमें स्प्रिंग ना होने के वजह से हम एक मोटा वायर लेंगे कॉपर का और उसे एक रिंग बना लेंगे। रिंग बनाने के बाद में फिर हम इसको वापस स्टेटर को कवर में फिक्स करते हैं। ये देखिए, रिंग अच्छे से उसमें फिक्स हो गई है। अब हम इसे कवर में फिक्स कर रहे हैं स्टेटर को। अब ये देखिए, हमारा स्टेटर बिल्कुल जो रिंग है उसके सीध में है, क्योंकि नीचे होने की वजह से ये पंखा जो है पूरी स्पीड में नहीं चल पाएगा। तो इसके मैग्नेट को बनाने के लिए एकदम कंप्लीट रूप से या फुल स्पीड में चलने के लिए हमें एक रिंग को लगाना पड़ा है। और इसके बाद में वापस फिर ऊपर के कवर को भी लगाते हैं और उस जो हमने मार्क लगाए थे उस मार्क को आपस में मिला लेना है। उसके बाद में इसको ऊपर से हल्का चोट दे करके बैठा करके इसके सभी स्क्रू को कस देना है। कसने के बाद में फिर हम इसे चला करके देखते हैं। इन सभी स्क्रू को अच्छे से फिक्स कर लेना है। और इसके देखिए हमने कनेक्शन भी कर दिए हैं। अब हम इसमें पावर सप्लाई लगा करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, अब पंखा स्मूथली चल रहा है और इसकी स्पीड भी पहले से काफ़ी अच्छी है। थैंक यू दोस्तों। इस प्रकार हम पंखे को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं।